दोस्तों इस वीडियो में हम मोबाइल फ़ोन की वाइब्रेटर फॉल्ट और उसकी सॉल्यूशन के बारे में बातें करने वाले हैं। तो अगर आप मोबाइल फ़ोन की जो वाइब्रेटर होती है उसमें किस तरह का फॉल्ट हो सकती है और उसको हम किस तरह से बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं, इसकी फुल इन्फॉर्मेशन अगर आप लेना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं स्टेप बाय स्टेप मोबाइल रिपेयर ट्रेनिंग क्लास रिप्ट्रॉनिक्स चैनल पर और मैं हूँ आपके साथ साहिल यादव। तो दोस्तों डिफरेंट मोबाइल में डिफरेंट टाइप की वाइब्रेटर हो सकती है। तो अब यहाँ पे मैंने कुछ वाइब्रेटर रखा हुआ है इस तरह से, जो कुछ बैटरी की शेप में दिखती है। आप देख सकते हैं इसको एक बैटरी की शेप में होती है वाइब्रेटर। और समटाइम्स आपको वाइब्रेटर कुछ इस तरह का भी देखने को मिल जाएगा। इस तरह का वाइब्रेटर्स भी होता है डिफरेंट मोबाइल्स में। तो ये सभी वाइब्रेटर्स है। और चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। हाउसिंग में भी आप देख सकते हो यहाँ पे एक वाइब्रेटर यहाँ पे रखा हुआ है, जिसका लेग या दो लेग आप यहाँ पे दे सकते हो, जो मोबाइल के बोर्ड में टच होता है और फिर मोबाइल इसको इस पिन के थ्रू वोल्टेज देता है और एक काम करता है। तो दोस्तों वाइब्रेटर को चलाने के लिए हमें किसी भी वाइब्रेटर को चलाने के लिए इसे हमें पॉजिटिव और नेगेटिव वोल्टेज देना होता है, और भी 3 वोल्टेज के करीब, यानी 3 से लेके 5-6 वोल्टेज तक हम इसको दे सकते हैं। उसके बाद ये वाइब्रेटर काम करने लगता है। तो दोस्तों वाइब्रेटर को वर्क करने के लिए जो मोबाइल का बोर्ड होता है वो इसको वोल्टेज दे रहा होता है। तो अगर वोल्टेज नहीं मिले तो वाइब्रेटर काम करना छोड़ सकता है। तो इसीलिए समटाइम्स क्या हो जाता है, वाइब्रेटर सही हो जाने के बावजूद मोबाइल का जो बोर्ड है उसमें फॉल्ट आ जाने के कारण वाइब्रेटर का जो काम है वो नहीं हो रहा होता है। तो दोस्तों हम सबसे पहले जानते हैं मोबाइल में हम कैसे पता करें कि वाइब्रेटर का फॉल्ट है। तो अगर किसी मोबाइल में वाइब्रेशन नहीं हो रहा है या लो वाइब्रेशन हो रहा है या रैंडम वाइब्रेशन हो रहा है, यानी कि किसी भी टाइम पे वाइब्रेशन हो जा रहा है, तो इस तरह का प्रॉब्लम वाइब्रेटर से जुड़ी प्रॉब्लम होता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करना है, जैसे आपको मोबाइल का जो सेटिंग होता है उसको चेक करना है। सेटिंग मतलब सॉफ्टवेयर से जुड़ी सेटिंग को चेक करना है, यानी कि मोबाइल को वाइब्रेशन मोड में रखना है, वाइब्रेशन मोड को इनेबल करना है मोबाइल में। अगर ये सेटिंग इनेबल नहीं है तो वाइब्रेटर काम नहीं करेगा। सेटिंग सही होने के बावजूद भी अगर वाइब्रेटर काम नहीं कर रहा है तो उसके बाद आपको क्या करना है, क्लीन वाइब्रेटर लेग, यानी कि इस वाइब्रेटर का जो लेग है, इसको लेग तो नहीं बोल सकते, ये दोनों वायर है। लेग कुछ इस तरह से होता है जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था। इस तरह का अगर लेग है तो इसको आपको क्लीन कर देना है। लेकिन तो इस तरह का अगर वायर है तो उसको आप आयरन गर्म करके उसको रिसोल्व कर सकते हो। तो जो भी हो, अगर लेग है तो उसको क्लीन कर लेना है, लेकिन इस तरह का है तो उसको रिसोल्व कर देना है। उसके बाद क्या करना है, क्लीन वाइब्रेटर टिप। वाइब्रेटर में इस तरह का लेग होता है, उसको जोड़ने के लिए मोबाइल का जो बोर्ड होता है उस पर इस तरह का टिप बनाया गया होता है। तो आपको क्या करना है, इस लेग को भी क्लीन करना है और फिर इस टिप को भी क्लीन करना है। लेकिन वाइब्रेटर अगर इस तरह का है तो उसको आपको रिसोल्व करना है। तो दोस्तों इतना चेकिंग करने के बावजूद भी अगर वाइब्रेटर काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों डीसी पावर सप्लाई देके हमें इस वाइब्रेटर को चेक करना होता है। और इसको डीसी पावर सप्लाई देके चेक करने के बाद अगर वाइब्रेटर काम कर रहा है तो बिल्कुल सही है, लेकिन अगर ये काम नहीं कर रहा है तो ये वाइब्रेटर फॉल्टी होता है और फिर हम इसको रिप्लेस करके दूसरा वाइब्रेटर लगा सकते हैं। लेकिन वाइब्रेटर रिप्लेस करने के बाद भी अगर काम नहीं बन रहा है तो उसके बाद आपको मोबाइल का बोर्ड को चेक करना होगा। तो उसके वीडियो में अलग से बनाऊंगा। तो अभी हम वाइब्रेटर को चेक करके देखते हैं। इसके लिए हमें डीसी पावर सप्लाई से इसे कनेक्ट करना होगा। तो अगर आपके पास अगर डीसी पावर सप्लाई नहीं है तो आप 3 वोल्ट का कोई सा भी बैटरी यूज करके इसको चेक कर सकते हो। तो दोस्तों मैं इसे अब डीसी पावर सप्लाई से जोड़ के और इसको किस तरह से चेक किया जाता है इसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए डीसी पावर सप्लाई को ऑन कर देते हैं। उसके बाद इसका जो वोल्टेज है उसको हम 3 के करीब में सेट कर देते हैं। और इसका जो वायर है और डीसी पावर सप्लाई का जो वायर है उसे हम वाइब्रेटर की लेग में कनेक्ट करते हैं। चलिए मैं इस तरह से कनेक्ट कर देता हूँ और कनेक्ट करने के बाद आपको दिखाता हूँ ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो इससे जोड़ने के बाद आप देख सकते हो जो वाइब्रेटर है वो बिल्कुल हिल रहा है, वाइब्रेट हो रहा है, आप साउंड भी सुन सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो वाइब्रेटर जो है इसको ऑन करने के साथ ही ये काम कर रहा है और फिर इसको ऑफ करने के साथ ही ये बंद हो जा रहा है। तो इस तरह से वाइब्रेटर ठीक है, इसका आइडेंटिफिकेशन हम कर सकते हैं। और चलिए इसको हम एक बार रिवर्स में चेक करके देखते हैं। तो इसको रिवर्स में मैं कनेक्ट करके देखता हूँ, यानी कि जो इसका रेड वायर है उसको मैं ब्लैक के साथ जोड़ देता हूँ और जो ब्लैक है उसको रेड के साथ जोड़ता हूँ। तो मैंने वाइब्रेटर को रिवर्स में जोड़ दिया है। अब चलिए मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों रिवर्स में जोड़ने के बाद भी वाइब्रेटर काम कर रहा है। तो दोस्तों वाइब्रेटर को आप किसी वायर में कौन सा भी वोल्टेज देख के इसको चेक कर सकते हो। इसको सिर्फ आपको वोल्टेज सेट करना है 3 से ऊपर। तो दोस्तों वोल्टेज को इंक्रीज करके देखते हैं वाइब्रेटर कितने वोल्ट में काम करना स्टार्ट कर रहा है। तो दोस्तों लगभग 1 वोल्ट के करीब में रखने के बाद वाइब्रेटर हल्का सा वाइब्रेशन दे रहा है, यहाँ पे बहुत हल्की सी वाइब्रेशन नहीं दे रहा है। तो दोस्तों वोल्टेज को हम जितना इंक्रीज कर रहे हैं उतना ही वाइब्रेटर का जो वाइब्रेशन है वो तेज हो रहा है। तो आप सुन सकते हो इसको। अब मैं इसको 3 वोल्ट के करीब में सेट करके देखता हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हो वाइब्रेशन बढ़ता जा रहा है, और जितना ज़्यादा वोल्टेज मैं इसको दे रहा हूँ उतना ही वाइब्रेशन जोर हो रहा है। तो दोस्तों दोस्तों आप सुन सकते हो वाइब्रेशन। तो दोस्तों आप देख सकते हो वाइब्रेटर का जो वाइब्रेशन है वो बहुत ही ज़्यादा तेज हो चुका है। तो चलिए मैं इसको डाउन कर देता हूँ अभी। तो दोस्तों समटाइम्स अगर वाइब्रेशन का जो वाइब्रेशन है वो लो हो जाता है, तो लो होने का जो मेन रीज़न होता है वो वोल्टेज का कम होना है, यानी कि इससे जुड़ी कोई कंपोनेंट फल्टी हो गई हो जिसके कारण वाइब्रेटर को लो वोल्टेज अगर मिल रहा है तो इसका जो वाइब्रेशन है वो मधुर हो जाएगा, यानी कि उसका जो वाइब्रेशन है वो कम हो जाएगा। तो दोस्तों किसी भी वाइब्रेटर का अगर वाइब्रेशन कम हो गई हो, ज़्यादा वाइब्रेट नहीं कर रही हो, तो आपको समझना है कि इसको ज़्यादा वोल्टेज नहीं मिल रहा है, या तो ये वाइब्रेटर इटसेल्फ फल्टी हो चुका है। लेकिन अगर वाइब्रेटर को आप इस तरह से वोल्टेज से चेक करने के बाद ये फल्टी है या नहीं है आप फाइंड कर सकते हो। अगर वाइब्रेटर डीसी पावर सप्लाई के साथ अच्छा काम कर रहा है लेकिन मोबाइल में ज़्यादा अच्छी वाइब्रेशन नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब आपको मोबाइल का जो कंपोनेंट होता है उसको चेक करना है, क्योंकि मोबाइल का कंपोनेंट खराब हो जाने के कारण इसको जो मिलने वाला वोल्टेज है वो कम हो जाता है और इसका जो वाइब्रेशन है वो भी धीमा। तो दोस्तों इस तरह से अगर वाइब्रेटर में कोई फॉल्ट है तो उसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। अगर वाइब्रेटर में फॉल्ट नहीं है तो बोर्ड में फॉल्ट होता है, तो उसको भी आपको रिपेयर कर सकते हो। इसके लिए आपको बोर्ड में जो कंपोनेंटें लगी होती है उसको चेक करना जरूरी होता है। तो उस कंपोनेंट के बारे में मैं अगले वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, मोबाइल की बोर्ड में कौन सी कंपोनेंट लगा होता है और उसका जो काम है वो क्या होता है और उसको किस तरह से हम पहचान सकते हैं, और उसका जो टाइप्स होता है और उसका जो चेकिंग का प्रोसेस होता है, और सभी का एक्सप्लेनेशन मैं अगले वीडियो में आपसे करने वाला हूं। तो दोस्तों